हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका चैनल वीडियो पर। आज मैं आपके सामने एक नए वीडियो के साथ उपस्थित हुआ हूं। आज मैं आपको बताऊंगा सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में टाइप किस प्रकार से होती है, उसमें कितनी गलतियां माफ होती हैं और कितने एवरेज में आपको करना है, किस तरह से आपको टाइपिंग क्वालिफाई करना है। तो दोस्तों, जिन लोगों ने मेरा चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है वो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसकी वैकेंसी डेट बड़ी जल्दी आने वाली है। मैं अपने अगले वीडियो के माध्यम से आप तक ये जानकारी पहुंचा दूंगा। अगर आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करते हो और बेल आइकन दबाते हो तो मेरा वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाएगा। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में टाइप में कितनी गलतियां माफ होती हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में कितने वर्ड और किस फॉन्ट पर ये टाइपिंग कराते हैं। तो हिंदी की बात करें तो हिंदी रिमिंगेंट ये फॉन्ट यूज हो रहा है। अगर आप अन्य कोई फॉन्ट कर रहे हैं तो आप अभी से ही चेंज कर लें, क्योंकि रिमिंगेंट के सिवा वहां पर कोई फॉन्ट पर आपको टाइपिंग नहीं कराई जाएगी, आप चाहे करें या ना करें। इंग्लिश की बात होती है तो रोमन इंग्लिश, यानी कि साधारणतः जो हम लोग करते हैं सेंटर पर वही यूज होगा। तो दोस्तों, इंग्लिश में आपको बहुत आसान होगा निकालना, लेकिन बहुत से लोग होते हैं जो इंग्लिश टाइपिंग भी नहीं निकाल पाते हैं। जब मैं एग्जाम दे रहा था तो मेरे ग्रुप में 40 लड़के थे। 40 लड़के में सिर्फ ओनली 3 लड़के मेरे साथ पास हुए थे। मैं था 2 एक्स्ट्रा लोग। इसका कारण क्या हुआ? पहली बात, टाइप करते समय, एग्जाम सेंटर पर टाइप करते समय आपको अपनी आप कॉन्फिडेंस में लाना है। भाई से दूर रहें। और हाँ दोस्तों, वहां पर हम लोगों को चेयर दिया गया था, बैठने के लिए चेयर दिया गया था। तो बहुत से लोग ऐसे हैं जो सेंटर पर स्टूल में यानी समतल स्थानों पर बैठकर पढ़ते हैं। तो दोस्तों, अभी से ही शुरू कर दीजिए चेयर पर टाइपिंग करना। प्रैक्टिस किए रहेंगे तो आपकी टाइपिंग शायद क्वालिफाई हो जाए आप टाइपिंग में। तो बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जिनकी टाइपिंग स्पीड होती है, लेकिन वे टाइप नहीं निकाल पाते। क्यों नहीं निकाल पाते? क्योंकि चेयर पर वहां पर कराया जाता है टाइपिंग, और चेयर पर बैठकर वो टाइपिंग कभी नहीं किए होते हैं। दोस्तों, आज से ही आप अगर इंग्लिश टाइपिंग करते हैं या हिंदी करते हैं तो आप चेयर पर प्रैक्टिस करना शुरू कर दें। इंग्लिश के लिए सिर्फ 35 वर्ड प्रति मिनट, गलतियां माफ होगी आपकी 17.5। अगर आप इससे ज्यादा गलतियां करते हैं, 1 वर्ड पर आपके 10 वर्ड एक्स्ट्रा कटेंगे। ये रही गलतियों के साथ वर्ड कटने की स्थिति। ऐसे ही हिंदी में भी है। हिंदी में रिमिंगेंट पर टाइप आपको मांगा जाता है 30 वर्ड प्रति मिनट। गलतियां काटने के बाद पूरे टोटली 30 वर्ड प्रति मिनट आपके आने चाहिए, तभी आप Crpf Hcm टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई कर पाएंगे। ये रही हमारी जानकारियां कुछ टाइपिंग के लिए। इंग्लिश में आप अगर टाइपिंग बेस्ट करते हैं तो आप अभी से ही चेयर पर टाइपिंग करना सीखें, प्रैक्टिस करें। पर जो लोग हिंदी में करते हैं, क्योंकि मेरे ग्रुप में 40 लोग में मुझको मिलाकर 3 ही लोग सिर्फ, वो भी इंग्लिश में क्वालिफाई हुए थे, इंग्लिश टाइपिंग में। हिंदी में कोई नहीं था। हिंदी में बहुत ही कम लोग टाइपिंग क्वालिफाई कर पाते हैं। तो आप हिंदी के लिए, अगर आप हिंदी कर रहे हैं तो हिंदी पर बेस्ट सबसे ज्यादा बेस्ट देने की कोशिश कीजिए। बहुत अच्छी तैयारी कीजिए।
आप कीवर्ड को इस तरह से याद कीजिए, आपकी गुलिया एकदम याद कर लें, कोड को अच्छी तरह से याद कर लें, क्योंकि बहुत से लोगों को ये बताते हैं कि मुझे ये कोड नहीं मालूम था, मेरा इस कोड में ऐसे ऐसे में टाइम वेस्ट हो गया। तो ऐसा नहीं करना है, आपको अभी से ही प्रैक्टिस करना है, वो भी चेयर के साथ। थैंक यू से दोस्तों, सीआरपीएफ एचसीएम हेड कांस्टेबल के लिए ये वीडियो देखने के लिए। सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल टाइपिंग के लिए इतनी ही जानकारी बहुत है आपके लिए। देखिए, आप परेशान ना होइए, आप तैयारी कीजिए रिटन टेस्ट। इस बार जो 2017 में लिस्ट निकली थी, कट ऑफ बहुत ही हाई लेवल की थी, और आपको इसके हिसाब से तैयारी बेस्ट करनी होगी रिटन के लिए, क्योंकि रिटन में ही बहुत लोग छाड़ दिए जाते हैं। आप भले ही टाइपिंग अच्छी हो आपकी, या फिजिकल में तो फिट हो, मेडिकल में फिट हो, लेकिन अगर आपकी रिटन टेस्ट में नंबर कम है तो आपका सिलेक्शन होना मुश्किल हो जाता है। तो आप वैकेंसी डेट का इंतजार ना करें, वैकेंसी डेट तो आ ही जाएगी बहुत ही जल्द, मैं आपको अपने वीडियो के माध्यम से बता दूंगा, और आप रिटन तैयारी बेस्ट कीजिए अपनी। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आइकन बेल दबाना मत भूलें।